हेलो दोस्त, हम जा रहे हैं SSCGD का एग्ज़ाम देने। आगरा को हमारा सेंटर गया है और जनरल डिब्बे से जा रहे हैं। देखिए आप लोग, कितना भीड़ है यहाँ पे, बैठने की जगह नहीं है। तो आपको एक ट्विस्ट से बात बताते हैं, देसी जुगाड़। उधर देखिए एक बंदा गमछा बांध के उस पर लेटा हुआ है। ये देखिए उधर। तो जिन लोगों का एग्ज़ाम हो गया है, कमेंट करके बताएं आपका कैसा गया एग्ज़ाम। ओके, बाय।